इस तरह की आवाज़ आ रही है कंटिन्यू, सिस्टम ऑन नहीं हो रहा। ये आपका 160 to 8 किलोमीटर, ज़्यादा गाड़ी चली भी नहीं है। एक बार चाबी निकालना, ठीक है, स्टार्ट करना। अभी तो रिसेंटली 23 जनवरी को लिया है ये पूरा बंद पड़ा हुआ है, सिर्फ एक आवाज़ आ रही है बैकग्राउंड में। हाँ, बस। वो कट की। हाँ निकालो, बंद कर देना चाप गाड़ी। निगेटिव निकाल के एक बच्चे करते हैं, ठीक है, लगा दो। अंदर आ जाओ, स्टार्ट करना। हाँ हाँ करो स्टार्ट। अब आ गया। ये अभी ऑन हो गया है, हाँ। अब ठीक चल रहा है। एक बार क्या दिक्कत? सॉफ्टवेयर 18.10 है। अभी ये प्रॉपर चल रहा है, निगेटिव वायर निकाला और दोबारा लगा दिया है, अभी ये प्रॉपर चल रहा है।